नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर निशांत सेतिया और मैं एक ऑर्थोपेडिक सर्जन हूँ और मैं इंडस हॉस्पिटल 3B2 मोहाली में कार्यरत हूँ। आज हम एक बहुत ही कॉमन कंप्लेंट की बात करेंगे, जो है जोड़ों से कट-कट की आवाज़ आना या जिसे इंग्लिश में क्रेपिटस, पॉपिंग साउंड या क्रैकलिंग साउंड का भी नाम दिया जाता है। तो दोस्तों आज मैं बताऊँगा आपको कि ये साउंड कब नॉर्मल होती है और कब अबनॉर्मल होती है। जैसे कि कुछ लोग क्या है जिन्हें आदत हो जाती है, वो अपनी उँगलियाँ ऐसे खटकाते हैं, गर्दन ऐसे खटकाते हैं और उन्हें उस वैसा करने से रिलीफ मिलता है। तो एक तो ये क्रैकलिंग साउंड्स या खट-खट की आवाज़ है और दूसरा है जो हम खुद से नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम कहीं ज़्यादा देर बैठे हुए हैं, तो जब हम उठते हैं तो हमारे घुटने से आवाज़ आती है खट-खट की, या फिर जब हम सीढ़ियाँ चढ़ते हैं तो हमारे घुटने से खट-खट की आवाज़ आती है। तो दोस्तों इसमें कब नॉर्मल है और कब अबनॉर्मल है, कब हमें डॉक्टर की एडवाइस लेनी चाहिए, आज मैं इसी के बारे में आपको बताऊँगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं कि ये जोड़ों से कट-कट की आवाज़ क्यों आती है। तो देखो उसके लिए पहले हमें ये जानना है कि जॉइंट या जोड़ क्या होता है। तो देखिए कोई भी जोड़ है, वो कुछ हड्डियों का बना होता है। जैसे ये घुटने का जोड़ है, तो इसमें नीचे टिबिया बोन होती है, ऊपर फीमर बोन होती है और इसके ऊपर नी कैप होती है। तो इसके अंदर लिगामेंट्स होते हैं, एसीएल, पीसीएल, मेनिस्कस और कोलेटरल लिगामेंट, और इसके बोन के ऊपर चिकनाहट वाली लेयर होती है जिसे हम कार्टिलेज का नाम देते हैं। तो दोस्तों जब भी आवाज आती है हमारे घुटने में, तो इनमें से कोई भी चीज अगर कोई भी खराब हो रही है, तो हो सकता है कि हमारे घुटने में आवाज आ रही है, या फिर जो जोड़ों के बीच में जो फ्लूइड होता है जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड कहते हैं, वो अगर कम हो जाता है तो ऐसे में भी हमारे घुटने से आवाज आती है। तो दोस्तों अब हम ये जानेंगे कि ये नॉर्मल कब होता है। तो देखिए अगर घुटने से आवाज आ रही है और दर्द नहीं हो रहा है, या किसी भी जोड़ से आवाज आ रही है पर दर्द नहीं हो रहा है, कोई स्वेलिंग भी नहीं है, कोई रेडनेस भी नहीं है, तो इसका मतलब वो नॉर्मल है। ऐसे में हमें घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर यही जो आवाज है यह दर्द के साथ आती है और साथ ही साथ जो हमारा घुटना या कोई और जोड़ है उसमें स्वेलिंग दिखाई देती है, रेडनेस दिखाई देती है, तो यह साथ में कुछ बीमारियों का लक्षण लेके आती है। जैसे कि हम बात करें तो सबसे पहला कारण है कि ओबेसिटी। ओबेसिटी का मतलब है ज़्यादा से ज़्यादा वेट हमारा बढ़ा होना। जो हमारा आइडियल बॉडी वेट है उससे ज़्यादा जब वेट बढ़ता है तो उसे हम ओबेसिटी का नाम देते हैं। तो कभी जब ओवरवेट हो जाते हैं तो उसके कारण हमारे घुटने पे लोड जो है वो ज़्यादा पड़ता है, जिसके कारण हमारे जो हड्डियाँ हैं वो जल्दी घिसने लगती हैं और उनसे आवाज़ आने लगती है। इसी तरह जो दूसरे कारण है वो कुछ विटामिन्स की डेफिशिएंसी के कारण भी होता है, जैसे कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी के कारण। कई बार कुछ इन्फ्लेमेटरी कॉजेज़ होते हैं जैसे कि गाउट यानी यूरिक एसिड का बढ़ना, या रूमेटॉइड आर्थराइटिस, या कोई और क्रिस्टल डिपोजिशन डिजीज़ जैसे कि सूडो गाउट, उसमें भी ऐसी तकलीफ होती है। या फिर हमारी कुछ कंडीशन होती हैं जिसमें जैसे स्पोर्ट्स पर्सन है, उनको चोट लग जाती है, या कोई जो रनिंग करते हैं या किसी का एक्सीडेंट हो गया है, उसके बाद हमारे घुटने में कोई लिगामेंट इंजरी हो जाती है, कोई कार्टिलेज इंजरी हो जाती है, उसके बाद भी घुटने से कट-कट आवाज़ आने लगती है। इसी तरह जो लोग जिनकी उम्र 50 या 60 से ज़्यादा होती है, उनमें जो डिजेनरेटिव कंडीशन के कारण भी आवाज़ आती है, उस डिजेनरेटिव कंडीशन को हम घुटने का घिसना या आर्थराइटिस या ऑस्टियोआर्थराइटिस के नाम से हम जानते हैं। तो दोस्तों ये तो सब कारण हैं किस कारण से हमारे घुटने में या जोड़ों में आवाज आती है। अब मैं कुछ टेस्ट या इन्वेस्टिगेशन जो हमें करवानी चाहिए उसके बारे में बताना चाहूंगा। तो दोस्तों सबसे पहला जो टेस्ट है वो हमें एक्सरे करवाना चाहिए। एक्सरे करवाने से पता चलता है कि बोन में गैप है या नहीं है, क्योंकि जॉइंट में स्पेस होना या गैप होना फ्लूइड के ग्रीसिंग इफेक्ट के लिए बहुत जरूरी है। और उसके बाद हम एमआरआई और ब्लड टेस्ट करवाते होते हैं, जिससे हमें पता चलता है कि किसी विटामिन की डेफिशिएंसी या कोई इन्फ्लेमेटरी कॉज तो नहीं है कट-कट की आवाज आने के लिए, या एमआरआई में हमें पता चलता है कि कोई लिगामेंट टियर तो नहीं है जिसे इलाज की जरूरत है। तो दोस्तों जब ये इन्वेस्टिगेशन करने के बाद आपके ऑर्थोपेडिक सर्जन को पता चल जाता है कि क्या
तकलीफ है, उसके बाद ही वो आपको इसके निवारण के बारे में बता सकता है। जैसे कि अगर यह ओबेसिटी के कारण है, तो इसका सबसे सीधा इलाज यही है कि हमें अपना वजन कम करना होता है, जो कि हम एक्सरसाइज और डाइट के द्वारा कर सकते हैं। दूसरी चीज है कि कोई विटामिन की डेफिशिएंसी है, जैसे विटामिन डी या कैल्शियम की, तो हम इन सप्लीमेंट से उनको पूरा कर सकते हैं। इसी तरह अगर कोई रूमेटोलॉजिकल या कोई इन्फ्लेमेटरी कोज है, यूरिक एसिड एटसेट्रा, तो हम उनकी दवा लेके उनके लेवल्स को कंट्रोल करके इस बीमारी को ठीक कर सकते हैं। और इसी तरह अगर कोई लिगामेंट इंजरी हो गई है या हमारे जो घुटने हैं वो घिस गए हैं, तो इसका इलाज हमें ऑर्थोपेडिक सर्जन बता सकते हैं कि कैसे होगा। इसी तरह दोस्तों, हम अपने जो कॉमन सिम्टम है कट-कट की आवाज आना, इसको हमें सीरियसली लेना चाहिए। अगर यह स्वेलिंग और दर्द और रेडनेस के साथ एसोसिएटेड है, और हमें जल्द से जल्द अपने साथ में या नजदीकी जो भी ऑर्थोपेडिक सर्जन है उससे कंसल्ट करना चाहिए। धन्यवाद।